Hey, please tell me the place where I click some good pictures. Are you a foreigner? Yes. Okay. I will help you to show you some historical places of our country. Let's go with me. वैसे देखा है मैंने तुम्हारा इंडिया, बहुत ही गंदा है। यहाँ पे कितना कीचड़, काव, बफेलो, गंदा, गोबर, पसीना है। तुम मुझे कुछ दिखाने वाले थे, चलो ना। वो तो तू शुक्र मना, हमारे देश में मेहमानों का सम्मान करते हैं, अपमान नहीं, वरना बताता तुझे। ए, कहना क्या चाहता है तू? साफ साफ बोल। अगर हमारे देश में इतना ही काव, बफेलो, गोबर, कीचड़, पसीना है, तो तुम 200 साल से अंग्रेजों ने हमारे देश में क्या किया? सफाई। I'm so sorry. ठीक है, माफ किया, क्योंकि हमारा देश नहीं सिखाता हमें कि किसी से बैर रखो। हिंदुस्तानी हो तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना।